जो दोस्त के नाम पर सब कुछ ही लुटा के बैठ गया दोस्त तो वो है जो अपने रब रबता के कहे हुई बात पर जो खाब में बताई गई अपने ही बेटे के गर्दन पर छुरी चलाने बैठ गए दोस्त तो ये होता गया ये दोस्त नहीं या जो हमने मोहब्बत की है ये मोहब्बत नहीं या जो हमने रब रबता के साथ ताल्लुक कायम किया ये ताल्लुक नहीं या जो हम हम जिस तरह हम कुछ करते हैं ना ये नहीं है उसमें खलूस नहीं है उसमें मोहब्बत नहीं है हम अगर रब तला की बारगाह में खर्च कर भी लेना तो हमारी नीयत ये होती है कि रब तला हमें दे अगर हम किसी को देते हैं तो हमारी नीयत ये होती है कि लोगों को इसका पता चले कि किसी किसी साहब ने किसी को कुछ दिया है तो जो रब तला के नाम पर ख़र्च करना है जो रब तला की ज़ात के लिए खर्च करना है तो वो तो उसके लिए है वो तो किसी को बताने की ज़रूरत तो नहीं है वो किसी को कहने की भी ज़रूरत नहीं है और ये भी किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि हज़रत मैंने इस साल कुर्बानी की है और कुर्बानी का जानवर लेकर पूरे मोहल्ले में घुमाया जाए कि मैंने भी क़ुरबानी करनी है उन्हें लोगों को तो दिखाने के लिए कुर्बानी करनी है ऐसी क़ुरबानी रब तला को पसंद नहीं है रब तला फरमाता कुर्बानी की है ना तो उसमें खालिशता मेरी रजा होनी चाहिए कि तूने मेरी रजा के लिए करनी है लोगों को दिखाने के लिए नहीं और बहुत सारे मसले पूछे जाते हैं कि जी हमने जानवर लिया उसमें ये ऐब है ये ऐब है क्या ये चल जाएगा क्या ये चल जाएगा अलमुख्तर रब तला के नाम पर जब आप कोई जानवर खरीदें तो ऐसा खरीदें कि उसमें ज़र्रा बराबर भी ऐब नहीं होना चाहिए कि मेरे रब के नाम का है कि दार दोगे अगर थोड़ा सा ऐब है तो फिर पूछते हैं क्या ये चल जाएगा फिर कोशिश ये होती है कि हम कोशिश ये करें कि सस्ता से सस्ता मिल जाए कोई ऐब है तो चला लें फिर हम रास्ता ढूंढते हैं कि ये किसी ना किसी तरीके मौलवी साहब कह दें कि ये जानवर लग जाएगा हमारी कुर्बानी हो जाए ये इस तरह नहीं होता रबजाला के नाम पे देना है तो फिर इस तरह दो ना जैसे रब जाला ने तुम्हें दिया रामजाला ने तुम्हें ऐबदार माल तो नहीं दिया उसने तो तुझे तेरी सोच से भी बढ़ के दिया जब उसका नाम आया तो फिर ऐबदार माल ढूंढने लग गया ये नहीं लेकिन फिर भी मसला समाज फरमा ले ऊंट जो गए पांच साल का उसकी कुर्बानी होती है गाय और भैंस दो साल की इससे कम एक दिन भी होगी तो कुर्बानी नहीं होगी बकरी एक साल की इससे कम होगी तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी उसके बाद जो भेड़ होती है ये अगर छः महीने की है और इतना तंदुरुस्त है कि उसको देख के लगता है कि ये साल की है तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी वगरना इससे एक दिन भी कम हो तो उसकी कुर्बानी नहीं होती ऊंट में उसकी दोनों जिनसे आ जाती हैं ऊँटनी भी ऊंट भी सारे उसमें आ जाते हैं गाय भैंस जो है इसमें एक बंदे ने मेरे से पूछा भी कि वेड़े की कुर्बानी होती है कि नहीं होती हो जाती है ये भी गाय और भैंस की जिनस में से है ये एक और फ़िका के साथ ताल्लुक़ रखने वाले जो अहबाब हैं उनके नज़दीक है कि वो इस चीज़ को एतराज़ करते हैं लेकिन हम नहीं करते हमारे नज़दीक ये चीज़ जायज़ है उसकी कुर्बानी हो जाएगी कोई ऐसा जानवर क्योंकि ये कान जो है ना ये जानवर की खूबसूरती में इजाफा करते गए अगर जानवर का एक कान तिहाई हिस्से से कम है मतलब देखें ये एक हाथ है इसके हम तीन हिस्से करें वैसे ही कान है जानवर का उसके तीन हिस्से करें अगर एक हिस्से से कम है तो वो ऐबदार है फिर उसकी कुर्बानी नहीं होगी अगर उसका सींग पैदाइशी नहीं है तो कुर्बानी हो जाएगी क्योंकि सींग जो है ये एक इजाफी चीज़ है ये हुसन में इजाफ़े का बाइस नहीं है कान लाजमी चीज़ है उसके बाद ऐसा जानवर जिसके हड्डियों पर इतना मास ना हो कि नज़र ही ना आए कमज़ोर सा जानवर लागर सा जानवर उसकी भी कुर्बानी नहीं होती और एक बात बंदे ये भी पूछते हैं कि हज़रत मैं कुर्बानी करूं मेरे ऊपर वाजिब है क्या मेरा निसाब पूरा है मैं कुर्बानी करूं कि ना करूं तो हजरत जी निसाब जिसके पास हो उसके ऊपर तो कुर्बानी करना वैसे ही वाजिब है वो तो कुर्बानी करेगा ही सही लेकिन हमारे लिए मोहब्बत भरा पैगाम एक ये है कि रे पाकर सलात सलाम की ज़ात बाबरकात पर मदीना मुनवरा की दस साल ज़िंदगी में कभी जक़़त फ़र्ज नहीं हुई लेकिन आपने हर साल अपने नाम का और अपनी उम्मत के नाम का जानवर कुर्बान किया है अगर है तो करें निसाब ना देखें ये ना देखें कि हज़रत निसाब होगा तो कुर्बानी करेंगे वगरना नहीं करेंगे ये जिन पे ज़क़ात फ़र्ज नहीं होती जब वो शादी करते हैं ना तीन तीन चार चार लाख खर्चा वो भी कर लेते हैं मुर्गियाँ भी वो पका लेते हैं सब कुछ कर लेते हैं तो कोशिश करें कि हर बंदा कुर्बानी करे निसाब है नहीं है अगर इस्तात है हो सकता है कि आप कुर्बानी कर सकते हैं तो आप कुर्बानी लाजमी करें रबत रहा हम सब की कुर्बानी करना मकबूल मंजूर फरमाए आमीन वमा अलिया अल बलागुलमबी